पाकिस्तान और भारत में बहुत बड़ा सैलाब आया और सैलाब से जो तबाहियां मची वो आपने सोशल मीडिया और अखबारात और टीवी में तो देखी होंगी। लेकिन एक ऐसा प्लेटफॉर्म भी होता है जिसमें उस तबाही के मनाजर को कैद कर लिया जा सकता है, जैसे कि पेंटिंग। अब गुजरांवाला और गिरदोनवा में जो हालात रहे हैं, आज भी हैं, उनको देख के दिल बहुत रोता है। और जो लोग इस ट्रॉमा से गुजरे हैं, उनके दिल का हाल तो वही बता सकते हैं, हम नहीं बता सकते। इस वक्त मैं आर्ट गैलरी में हूँ और यहाँ पे जो मेरे जूनियर स्टूडेंट्स हैं वो भी प्लान्स कर रहे हैं। चूँकि अभी वो लर्निंग प्रोसेस में है और वो डेमोन्स्ट्रेशन और प्रैक्टिकल में ज़्यादा इन है, तो जो मेरे सीनियर स्टूडेंट्स हैं वो यही हम डिस्कस करते रहते हैं रोज़ाना कि सैलाब मुतासरीन के लिए हम क्या करें। तो एक प्लानिंग हमने सोची थी कि हम एक छोटी सी एग्जीबिशन लगाएं, जिसमें जो पेंटिंग्स फ़रोख्त होंगी उनके जो भी पैसे होंगे वो हम सैलाब मुतासरीन को देंगे। उसके लिए पूरी एक तैयारी होनी चाहिए, प्रॉपर प्लानिंग होगी, पूरी तैयारी होगी, प्रिपरेशन। उसके लिए हम कोशिशें कर रहे हैं, इट्स जस्ट नियर टू बी डन। तो लेकिन उसमें इससे पहले, इस बात करने से पहले ही मेरे कुछ स्टूडेंट्स ने सैलाब ज़दगान पे काम करना शुरू भी कर दिया, और जो जूनियर स्टूडेंट्स हैं उन्होंने भी, और जो सीनियर स्टूडेंट्स हैं उन्होंने भी। मैं आपको दिखाता हूँ कि हमारे सीनियर स्टूडेंट्स ने एक पेंटिंग बनाई है, ये पेंटिंग, जिसमें एक सैलाब मुतासिरा खातून अपने जहेज़ का संदूक बचाने के लिए किस कदर दुश्वारी से गुज़र रही है और उसे किनारे तक लेके जा रही है। ये है वो तकलीफ़ जिसको हम दिखाना चाह रहे हैं, और ये तकलीफ़ तब तब बढ़ेगी जब जब हम इन पेंटिंग्स को देखेंगे। और ये जब पेंटिंग मैंने बनते हुए देखी, तो इसकी एक एक स्ट्रोक में मैं अपने स्टूडेंट्स को कह रहा था कि यार कितना दर्द है उस खातून के लिए कि जिसके छोटे छोटे बच्चे हैं। तो हम सबको अपना अपना कहीं ना कहीं किरदार अदा करना चाहिए, क्योंकि इससे जो हमारी माइशत पर और हमारे अजहान पर असरात मुरतब होंगे वो बहुत मनफी हैं। और उन मनफी असरात को ख़त्म करने के लिए हमें आर्ट का सहारा लेना पड़ेगा। स्केचअप्स आर्ट गैलरी में अगर आप में से कोई ऑनलाइन क्लासेस के लिए इनरोल करना चाहता है तो मुझे इनबॉक्स कर सकता है। और अगर यहाँ आके आप क्लासेस लेना चाहते हैं तो उसके दाखिले भी अभी खुले हैं। 3 माह का जो कोर्स है उसके लिए हम 1 अक्टूबर से क्लासेस स्टार्ट कर देंगे। अपना बहुत सारा ख्याल रखिए।